हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून। मेरा नाम है जाबिर और आप देख रहे हैं जाबिर मेडिकल हेल्प। आज फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई वीडियो के साथ। आज हम सिर्फ सदूरी के बारे में बात करेंगे, जो कि हमदर्द कंपनी का प्रोडक्ट है। ठीक है, इसके यूजेस की बात करेंगे, इफेक्ट की बात करेंगे, कंपोजिशन की बात करेंगे, प्राइस की बात करेंगे, दवाई के लेने का क्या तरीका है, ठीक है, और इसकी क्या डोज हो, सब कुछ जानेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। देखिए फ्रेंड्स, सिरप का नाम है सदूरी, ठीक है, जो कि 100 ml में मार्केट में अवेलेबल है। ठीक है, और ये कंच की बोतल में आता है और ये हमदर्द कंपनी का बेस्ट क्वालिटी का प्रोडक्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसका कंपोजिशन रहता है मार्केट में। इसका जो कंपोजिशन है, इसका जो फार्मूला है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, इसका कंपोजिशन रहता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg, टेरपिन हाइड्रेट यूएसपी 5 mg और मेंथोल आईपी 1.5 mg। ठीक है, 5 ml में ये इसका फार्मूला रहता है। ठीक है, और इस दवाई का मार्केट रेट जो है, इस दवाई का जो कीमत है 100 ml का 46 रुपीज है। ठीक है फ्रेंड्स, और इस दवाई की डोज रहती है एक से 2 ढक्कन सुबह शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। ठीक है, और बच्चों को भी दे सकते हैं, बच्चों को भी ये दे सकते हैं। ठीक है, और बच्चों को आधे से 1 ढक्कन दिन में 2 बार दे सकते हैं, डॉक्टर के कहे अनुसार इसे दे सकते हैं। ठीक है, और ये हमदर्द का जो प्रोडक्ट है काफी सालों से मार्केट में अवेलेबल है। हमदर्द बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत पुरानी कंपनी है, बहुत सालों से मार्केट में काम कर रही है। हमदर्द कंपनी के बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जिनका काफी अच्छा रिजल्ट देखा गया है। सदूरी जो है खांसी के लिए वर्षों से आजमाया हुआ एक फार्मूला है। ठीक है, जो कि बहुत ही प्रभावशाली है, और ये जो है एक शरबत के रूप में आता है। ठीक है, ठीक है, ये एक शरबत के रूप में आता है। जो कफ सिरप आप देख रहे हैं शरबत के रूप में आता है। ठीक है, आप देख सकते हैं ये ऐसे काफी गाढ़ा आता है और ये शरबत के रूप में है। ठीक है, ये पुरानी से पुरानी खांसी, जैसे ये है सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी हो जाना, या फेफड़ों में बलगम जम जाना, ठीक है, या फिर फेफड़ों में बलगम एकत्र होने, जैसे ब्रोंकाइटिस या बच्चों की काली खांसी। ठीक है, जिसे बच्चे दुकान का प्रोडक्ट खाते हैं तो उनको खांसी हो जाती है। ठीक है, बच्चों की काली खांसी, या बच्चों को नजला या जुकाम हो तो उसमें भी काम करता है। ठीक है, इसकी सेवन विधि है कि जैसे सुबह शाम गर्म पानी के साथ मिला करके इस शरबत को पी सकते हैं। बच्चे भी ले सकते हैं, बड़े भी ले सकते हैं, तो ये खांसी में बहुत ही काम करता है। ठीक है, ये बलगम को काटने में काम करता है, और काली खांसी में भी काम करता है, और जुकाम को भी ठीक करता है। फेफड़ों की प्रॉब्लम जैसे सांस फूलना, ठीक है, या खांसी बढ़ जाना, सर्दी लगना, तो उन सभी कंडीशन में ये काम करता है। ठीक है, और कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी चाहिए। डॉक्टर की सलाह से दवा इस्तेमाल करें, दवाई का कोर्स पूरा करना चाहिए, दवाई परचेज करते समय एक्सपायरी डेट का विशेष ख्याल रखना चाहिए, और दवाई का ओवरडोज नहीं लेना चाहिए। ये दवा बच्चों की पहुंच से दूर रखनी चाहिए। ये इन्फॉर्मेशन आपकी जानकारी के लिए, सेल्फ मेडिकेशन ना करें। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने सब जानकारी अच्छे से दे रखी है, आप देख सकते हैं। और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू। कुछ क्वेश्चन रहता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जाके करें, मैं आपको पूरा सपोर्ट करूंगा। बाकी मैंने सब कुछ आपको बता दिया है, कंपोजिशन बता दिया, प्राइस बता दिया, सब कुछ बता दिया। रहता है कुछ कमेंट बॉक्स में करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।